क्या आपने कभी ये सोचा है कि हमेशा एयरलाइंस वाले स्लिम गर्ल्स को ही क्यों एयर होस्टेस की जॉब के लिए हायर करते हैं, या एरोप्लेन में कौन सा फ्यूल डलता है और माइलेज क्या देता है? ऐसे ही इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल फैक्ट्स को जानने के लिए इस वीडियो को देखिए। तो वीडियो की शुरुआत करते हुए पहले बात करते हैं इस क्वेश्चन के आंसर की। एयर होस्टेस हमेशा स्लिम क्यों होती है? क्या स्लिम एयर होस्टेस को लेने के पीछे कोई राज है? तो इसका रीज़न ये है कि एयरलाइंस वाले एरोप्लेन का कम से कम वेट रखना चाहते हैं, इसीलिए वो स्लिम एयर होस्टेस हायर करते हैं। एयर होस्टेस जिनकी एज 18 to 25 हो, उनका परमिसिबल वेट मैक्सिमम 50 kg तक होना चाहिए और 26 से 30 एज की एयर होस्टेस का मैक्सिमम वेट 56 kg। और अगर मार्केटिंग की नज़र से देखें तो भी स्लिम एयर होस्टेस एक अच्छा ओपिनियन है। एयरप्लेन में कौन सा फ्यूल यूज़ होता है? इसका आंसर थोड़ा साइंटिफिक है। एयरप्लेन्स के लिए 2 टाइप्स के फ्यूल यूज़ होते हैं। जेट ए, जो कि अनलेडेड केरोसिन होता है, मतलब केरोसिन विदाउट एडेड लेड। जेट बी, जो कि नेप्थलीन केरोसिन का मिक्सचर है। ये फ्यूल का प्राइस क्या होता है? तो दोस्तों, एयरप्लेन्स का फ्यूल कितने का है, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो इसका आंसर है $5.21 पर 37.8 लीटर। इंडियन रुपीस में देखें तो 371.90 रुपीस का 3.78 लीटर फ्यूल आता है। एयरप्लेन में मैक्सिमम कितने लीटर फ्यूल आ सकता है? तो फ्यूल का पता लग गया, फ्यूल के प्राइस का पता लग गया, पर आखिर एरोप्लेन्स की फ्यूल की कैपेसिटी कितनी है, ये भी जान लीजिएगा। स्मॉल साइज एयरक्राफ्ट की कैपेसिटी 4000 से 5000 लीटर होती है। मिड साइज एयरक्राफ्ट की कैपेसिटी 26,000 से लेकर 30,000 लीटर्स की होती है, पहले वाले एयरप्लेन से काफ़ी ज़्यादा। और बिग साइज एयरक्राफ्ट की कैपेसिटी 2 लाख से 3 लाख लीटर्स तक हो सकती है। अब इस लास्ट क्वेश्चन से इस विमान पुराण को ख़त्म करते हैं। एयरप्लेन्स को हमेशा वाइट ही क्यों पेंट किया जाता है? तो पहले तो वाइट कलर ऑलमोस्ट सभी लाइट को रिफ्लेक्ट करता है, जबकि बाकी कलर्स लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, जिससे एयरप्लेन्स की बॉडी गर्म हो सकती है। इसीलिए वाइट कलर्स एरोप्लेन में किया जाता है। इसी के साथ साथ इसके और भी फ़ायदे हैं, जैसे कि एरोप्लेन्स की बॉडी में क्रैक्स एंड डेंट्स इजीली दिख जाते हैं वाइट कलर पेंट होने से। वाइट कलर बाकी कलर से सस्ता भी होता है, वो फेड नहीं होता, और तो और वाइट एरोप्लेन्स की रीसेल वैल्यू भी ज़्यादा होती है। तो कैसा लगा आपको ये विमान शास्त्र? वी होप आप सबको इंटरेस्टिंग ही लगा होगा। ऐसे ही मनोरंजक और ज्ञान से भरे भरपूर वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिए आपके अपने एग्जैक्ट फैक्ट्स को। थैंक यू।